ଆମେ ଏବେ ବାହାରି ଯିବାକୁ ପଡିବ ଗଭୀର ସମୁଦ୍ର ଭିତରକୁ। କିନ୍ତୁ ଏ ଗଭୀର ସମୁଦ୍ରରେ ଭୟାନକ ବିପଦ ସବକୁ ମୁଁ ପାର ହେବି କେମିତି? ସେଇ ଭୟାନକ ହିଂସ୍ର ମଣିଷଖିଆ ମାଛ, ବିଷାକ୍ତ ତାରା ମାଛ ଆଉ ସେଇ କଳା ରାକ୍ଷସ ଭଳି ମାଛ, ତାପରେ ସେଇ ଦୁର୍ଦ୍ଦଶ ସାଗର ଘୋଡ଼ାର ଦଳ, ଏଇ ଭୟାନକ ବିପଦ ସବୁକୁ ପାରି ମୁଁ ସେଠି ପହଞ୍ଚିବି ବା କେମିତି, ସେଇଟା ତ ମୁଁ ଏବେ ଯାଏଁ ବି ଭାବିପାରୁନି। ଅୟୋ ଶୁଣା ଯାଉଛି। ହଁ ଆଉ ଟିକେ ଡେରି ହବ। ସେପଟେ କିଛି ମଣିଷଙ୍କର ସ୍ୱର ଶୁଭିଲା ଭଳି ମନେ ହେଲା। ଦେଖି ତ କିଏ, ବହୁତ ଗାଳି ଦେଲେ, ଯାହା ନାହିଁ ତାହା କହିଗଲେ। କଣ କହୁଛୁ ତୁ, କିଏ ଗାଳି ଦେଲା ସେଇଟା ତ କହ, ନହେଲେ ମୁଁ ଜାଣିବି କେମିତି। କିଏ ଆଉ ନୀଳାଖି ଆଉ ବେଲା ଆଉ ତଟିନି ବି ଗାଳି ଦେଇଛି, ସେମାନେ ସବୁବେଳେ ମତେ ଗାଳି ଦିଅନ୍ତି। କିନ୍ତୁ ତୁ ସେମାନଙ୍କୁ ଏଠି ପାଇଲୁ କୋଉଠି? ସେମାନେ ତ ପ୍ରବାଳ ଦ୍ୱୀପରେ। ତାମାନେ ତୁ ପୁଣି ପାଣି ଉପରକୁ ଯାଇଥିଲୁ ନା? କେତେ ଥର ମନା କରିବି ତତେ। ବାରେ ମୁଁ କ'ଣ ଏମିତିରେ ଯାଇଥିଲି ନା କ'ଣ, ଦୂରରୁ ମନେ ହେଲା ଚିହ୍ନା, ସେଥିପାଇଁ ତ ଯାଇଥିଲି, ନହେଲେ ମୁଁ ଘର ପାଖରେ ହିଁ ଥାନ୍ତି। ତୋର ତ ଏଠି ସମସ୍ତେ ଚିହ୍ନା, ତା ବୋଲି କାମ ସମୟରେ ସେମାନଙ୍କୁ ବିରକ୍ତ କରିବୁ ନା କ'ଣ? ମୁକ୍ତା ତୁ କିନ୍ତୁ ଆଜିକାଲି ମୋର କୌଣସି କଥା ଶୁଣୁନୁ। ମୁଁ ସତ କହୁଛି, ମୁଁ ସେମାନଙ୍କୁ ବିରକ୍ତ କରିନି, କେବଳ ଦିଟା କଥା କହିଛି। ଆଚ୍ଛା ତମେ କୁହ, ସେମାନେ ତ ମତ୍ସ୍ୟକନ୍ୟା, ସେମାନଙ୍କୁ ମତ୍ସ୍ୟକନ୍ୟା କହିଦେଲେ କ'ଣ ଦୋଷ? ସେଥିପାଇଁ ମତେ ଜୋରେ ଜୋରେ ଟାଣି ଟାଣି ନେଇ ଆସିଲେ, ଆଉ କେତେ ଗାଳି ଗୁଲଜ କଲେ। ଆଚ୍ଛା ଠିକ ଅଛି, ଏଥର ତୁ ଆଉ ସେମାନଙ୍କ ପାଖକୁ ଯିବୁନି, ତାହେଲେ ଠିକ ହବ। ଆଉ ତାକୁ ମୁଁ ନା, ଚୁପ କର ତ ତୁ, ଏବେ ତୋର ଆଉ ଏତେ ନାଲିସ କରିବା ଦରକାର ନାହିଁ, ଯା ଏଠୁ, ମହାରାଣୀଙ୍କୁ ଏବେ ନିଦ ଆସିଲାଣି। ଆଉ ଗୋଟେ କଥା, ତାର ନା ଜାଣିଛ, କିଛି ବି ମନେ ନାହିଁ, ସବୁ ଭୁଲି ଯାଇଛି, ଏମିତି କି ସେ। ଆଚ୍ଛା ଠିକ ଅଛି, ତୁ ଏବେ ଯା, ତୋର ସବୁ କଥା ମୁଁ ପରେ ଶୁଣିବି। ଏବେ ଗଲୁ ଏଠୁ। ସେ ସେଦିନ ଜାହାଜ ବୁଡ଼ି ଯାଇଥିଲା ତ, ବେଲା ତାଙ୍କର ବହୁତ ଜିନିଷପତ୍ର ନେଇ ଆସିଛି, ତୁ ଯାଇ ଦେଖ ଯଦି ତୋର କିଛି ଜିନିଷ ପସନ୍ଦ ହବ। ମଣିଷଙ୍କ ଜିନିଷ ମୁଁ ଏବେ ସେଠିକି ଯାଉଛି, କି ମଜା କି ମଜା। ଏଥର ନିଶ୍ଚିନ୍ତରେ ଟିକେ ଶୋଇପାରିବି। ଆରେ ଶୀଘ୍ର ଶୀଘ୍ର ହାତ ଚଲାଓ, ବହୁତ କାମ ବାକି ଅଛି। ଆରେ ନିଆଁଟା ନିଆଁଟା ବଢ଼େଇ ଦେ ଟିକେ, ନିଆଁଟା ବଢ଼ା। ହଁ କ'ଣ କରୁଛ ତମେ ମାନେ, କ'ଣ ବନଉଛ? ଆମେ ଗୋଟେ ବଡ଼ ନୌକା ବନଉଛୁ। ବଡ଼ ନୌକା? ହଁ। ପାଇଗଲି, ବୁଝିପାରିଲି କେମିତି ବଞ୍ଚିବି ସମୁଦ୍ର ତଳର ବିପଦରୁ। ଆଉ ଚିନ୍ତା ନାହିଁ, ଧୀବର ଭାଇମାନେ, ତମେମାନେ ମୋର ଗୋଟେ ଉପକାର କରିବ। କିଏ ତମେ? ଆଗରୁ ତ ଏ ଜାଗାରେ ଦେଖିନି ତମକୁ, ତମେ ଆସିଲ କୋଉଠୁ? ମୁଁ ଭିନ୍ନ ଦେଶର, ଗୋଟେ ବିଶେଷ କାମରେ ଏଠିକି ଆସିଛି, ମତେ ସାକ୍ଷିନୀ ମା ପଠେଇଛନ୍ତି। ସାକ୍ଷିନୀ ମା ନିଜେ ତମକୁ ଏଠାକୁ ପଠେଇଛନ୍ତି? ବିଶ୍ୱାସ ହଉନି ବୋଧେ, ଅବଶ୍ୟ ତମର ବିଶ୍ୱାସ ନ ହବାଟା ସ୍ୱାଭାବିକ। ଏଇ ଦେଖ, ସାକିନୀ ମା ଦେଇଥିବା ବାଲା ମୋ ହାତରେ।
अपराध धरबनी झी प्रकृत ठीक से बुझी पार नु साकिनी जत पठे तमें जीए सीए नुह कह कह आम मैंने कौन करी पारिबु आमे पारिले निश्चय ता करिबु मु पश्चिम गभीर समुद्र को जीवी साकिनी मां को कामरे तेणु मोर गोटे ढाल आ गोटे पगड़ी दरकार जहाँ फल गभीर समुद्र रे मांसखिया माछ विषाक्त तारा माछ कला राक्षस माछ आउ से सागर घोड़ार दल सहजरे मते काबू करि पारिबेनी साकिनी माँ देइथिबा चिन्ह तम हाथ रे तुमको भूल बुझिबा किछि नाही किंतु माँ आमे साधारण गरीब लोक एते सबु ढाल पगड़ी ए सबु आमे पाइबो कोठु माँ चिंता करनी तमे माने मु तम मानको पाखरु जो ढाल आउ पगड़ी चाहूची ताहा तमे माने सहजरे मते बने की दे पारिबो हम पारिबो सुन तेबे धातु ढाल नुह ए सब जहा जहा तम पाखरे अछि सेई थिरे तयारी करिबो ढाल किछि अखा आनी भल करी मो देहरे गुडै दियो ता उपरे दौड़ी बांधी दियो दौड़ी पूरा बांधी दबा परे ढाल उपरे लगे दियो ए तरल अल्कातरा बस एतिक जिंस तमर हे जिवो अवश्य हे जिवो ए अल्कातरा रो बर्म उपरे के दांत लगेबो ता दांत ही अटकी जिवो बा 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 बहुत भलो बुद्धि तो तमरो तमरे ए सब जिनिस रे मो पई गोटे पगड़ी बने दियो जल्दी से शिर स्थान रो उपरे पूरा भर्ती करी अल्कातरा लगे दबो तापरे तैयारी हे जिवो मोर ढाल आउ पगड़ी कुमार ए देख आज तमर आउ आम सखी नीलाखी को पई आमे कुटीरटी निर्माण करिचु एबेठारु तमे आउ आम सखी नीलाखी एठारे रात्रि जापन करिब आउ तमे दि जण नुआ करी संसार गढ़िब तमे बस ना एठी तमे दि जण मिसी एठी टिके कथा हुआ कुमार तमे किंतु ए पर्यंत थरुटी एबी आम सखी नीलाखींकर ना धरे भी डाकिलनी थरे तंकु स्नेह रे तमे तंकर ना धरी डाको ना सुणी के हमको बहुत खुशी लागिबो सी कोठे ताकु देखि पारुनी काहे कि कथा दौची ए टिक्की उपकार तमे माने जदि करि दियो ताहले तमरे ए उपकारर प्रतिदान मु दिने ना दिने निश्चय दे देबी प्रतिदान प्रतिदान करुछ काहे कि हमकु तमकु साकिनीमा पठै छंती जदि आमे तमरो उपकारर लागिबु ताहले साकिनीमा संतुष्ट हेबे ये तो हमरो परम सौभाग्य मा किरे जणे के गां को गलो देखी सेटा को गां को जाई बमार को कहिबो गोटे पगड़ी बनई दबाकू बुझलो आउ एक कथा भी कहिबो जे एटा होची साकिनी मारो आदेश हां हां मु एबे जाउची तमे गरम करिब आरंभ कर दियो मु गली आउ आसिली का कथा कहउचंती से कुमार कहाँ को खोजुचा
सेई जो कुनी झियोटी जे मो सहित बाली पाखरे गपु थिला बा चिन्नी पारुनो मते एहा भितरे भूली गलो कोडे गला से आ जानिचो से मते को धिबर ग्राम रे देखि थिला तापरे कहिला आउ को जने मणिसर कथा को गोटे झियोर कथा से समुद्र कूल रे बसी गप करिवार से मते देखि थिला तमे से कुनी झियो को डाकि दियो ना से निश्चय जानिबो मोर देश कोठी मोर घर कोठी छोट पिला कल्पनार गप बनैब तार स्वभाव कौन भाभी कौन कही आता तुम मेछटार भावुच कुमार तुम सब भूली जाओ जहाँ तुम आखि सामने नहींटा ग्रहण कर देख जीवन आहुरी केते सुंदर आहुरी रंगीन हो कुह कुमार तमे भी कौन कहुथिलो कौन जे उटे कहुथिलो बाहर को जीवा कथा बाहरी किते सुंदर चांद देखा जाउची चलो बाहर को गले तुमको निश्चय भलो लागिबो जीवन बड़ युद्ध चली आज मोर जानी ए युद्ध जीतबी कि हार या आगर सब युद्ध सेनापति महाशय मो सहित थिले आज मु एका सेनापति महाशय को बचेवाई लड़ेटा जितिबा भीषण जरूरी सेनापति महाशय तमें कौटी अच्छ केमिति अच्छ मु जानिनी तम पई बहुत चिंता होची कहीं एमती किसी भी मन पकई पारे एत भल व्यवहार करापर भी कहीं मत भल लगुना कुमार
मु सखी मानक नाच किपरि लागुचि तुमको मु टिके पानी पीबे खूब सुस लागुचि मते संगे संगे व्यवस्था करुचि तटिनी कुमार तृषार्थ एमिति सर्बत बनै नै आस जादरा कुमार को मनर तृष्णा भी दूर हबो ई भयंकर युद्ध को जीवा आगरो थरे जदि तमरो देखा पाई जाई थांती मनटा शांत हो जाई थांता जोर आसी थांता मनरे किंतु था तो संभव एकमात्र साकिनी मां को पक्षरे ए काम संभव थरे चेष्टा करी देखे डाके साकिनी मां को कुमार ए सर्बतटा तमे पी दियो ताहेले तमरा सब तृष्णा मिंटी जाई परिबा कोन है जी डाकिलु काहे की मते सेनापति महाशय को पाई मो मनटा बहुत अस्थिर होउची बहुत चिंता होउची मु तो एबे भयंकर युद्ध को जीवी आउ जदि फेरी न आसी पारे ताहले तो सेनापति महाशय को सहित मोर आउ केबे भी देखा हेई पारिबोनी तांकु थरे केवल देखिबा पई बहुत इच्छा होउचे तमे जति दया करो मो पई से सुजोग करि दियो तेबे मनरे शांति नै से नीलकांत मुक्त आनिबाकु समुद्र को जाई पारिबी आउ टिकी ही थिले मुक्ता मोर सब स्वप्न भांगी दे थांता मुक्तार व्यवस्था तो मु परे करबे किंतु आपातत कुमार एबे किछि मने पके पारिबेनी सिंधु शिशिर मिसिथिबा ए सर्बत तंकु सब किछि भुलेई दबो एबे ठारु केवल कुमार मोरी कथा ही चिंता करबे ठीक अच्छी मु तो पाई सेई व्यवस्था करी देबी
तू तो सेनापति महाशय को देखि पारिबो आ तो सेनापति महाशय भी तते देखि पारिबे किंतु अन्य केही तते देखि पारिबेनी तो कथा भी सुनि पारिबेनी तबे हां केही कहा पाखो को जाई पारिबनी आ जणे अन्य जणो को छुई भी पारिबनी कह मो कथा रे राजी कि नाही मुराची।